वेलकम टू प्योर कुकिंग। इस वीडियो में मैं हेल्दी टोमेटो सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये सूप बिना किसी सॉस के है, हेल्दी है, बहुत घर की चीज़ों से, नेचुरल चीज़ों से बना हुआ है, बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये सूप। इसके लिए मैंने एक वेसल गर्म करके इसमें 1 टीस्पून ऑयल और 1 टीस्पून बटर डाला है। बटर से सूप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ की मैंने अनियन को चॉप करके ऐड कर दिया और 5 से 6 गार्लिक के क्लोव यानी कि लहसुन की कलियाँ हैं, इसे अच्छे से चॉप करके ऐड कर दिया है। इन्हें हमें थोड़ा सा ही बिल्कुल पका लेना है, 2-3 मिनट के लिए। अब हम इसमें 1/2 इंच की सिनेमन स्टिक डालेंगे, 2 लौंग और 5-6 काली मिर्ची के दाने। आप जानते हैं कि ये गरम मसाले हेल्दी होते हैं विंटर में खाने के लिए, इसीलिए ये सारे ऐड कर रही हूँ मैं। अब मैं इसमें 2 बे लीफ ऐड कर रही हूँ, इसे हम थोड़ा सा सौटे करेंगे और 1 किलो टमाटर है ये ऐड कर देंगे और इसमें सारा फ्लेवर जो है सिर्फ टमाटर का रहेगा, बहुत ज़्यादा पानी पानी नहीं रहेगा ये, और बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लावर भी हम ऐड नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ टमाटर का स्वाद रहेगा इसमें। अब मैंने इसमें 1 कप पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसको सॉल्ट डाल देंगे, इसमें अपने जायके के हिसाब से सॉल्ट डाल दें और इसे खूब पका लेना है जब तक कि ये टमाटर अच्छे से पक्के सॉफ्ट ना हो जाए। और वैसे भी मैं जो यूज़ कर रही हूँ टमाटर बिल्कुल पके हुए लाल टमाटर हैं, तो ये बहुत जल्दी ही पक जाएंगे, 10 से 15 मिनट में ही पक जाएंगे ये। ढककर मैंने इसे पका लिया है, देख सकते हैं आप टमाटर थोड़ा पकना शुरू हो गए हैं, लेकिन थोड़ा और हम इसको पका लेंगे जब तक इसकी शक्ल इस तरह से मशी ना हो जाए तब तक। और आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल गए हैं और गाढ़ा सा मिक्सचर अब रेडी हो गया है। अब हम स्टोव की फ्लेम बंद कर लेंगे और इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ठंडा करके इसे ब्लेंडर जार में ब्लेंड कर लेंगे और सारे हर्ब्स मैंने रहने दिए हैं, आप चाहें तो डिस्कार्ड कर सकते हैं। इस तरह से हमें फाइन पेस्ट बना लेना है सारे टमाटर के पल्प का और इस तरह से सीव कर देंगे। सीव करने से बहुत ही क्रीमी सा सूप बनेगा। आप चाहें तो इसी तरीके से भी बिना सीव के भी सूप बना सकते हैं, लेकिन छानने से जो है इसका बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आता है। अब अच्छे से ये एक्सट्रैक्ट निकाल लूँगी मैं इन सारे पल्प में से। अब ये हमारा पल्प रेडी है। अब हम फिर से इसे स्टोव पर रख देंगे। क्रीमी टमाटर के सारे पेस्ट को अब हम स्टोव पर फिर से रख देंगे और पानी ऐड करेंगे। अब हम इसमें बॉईल आने का वेट करेंगे। तो मैंने जिस तरह से कहा कि इसमें टमाटरों का स्वाद ज़्यादा है, आप बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लावर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ही इसमें उबाल आया है, मैंने इसमें सॉल्ट भी डाल दिया। जैसे ही इसमें उबाल आया है, मैंने 1 टेबल स्पून सिर्फ कॉर्नफ्लावर को थोड़े से पानी में ऐड करके इसे डाल दिया है, ताकि थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए सूप। बस इतना ही मुझे इसे पकाना है। अब मैं इसमें सीजनिंग कर लेंगे हम इसकी। इसमें 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है, आप चाहें तो ज़्यादा डाल लें, लेकिन इतना काफ़ी है। और इस तरह से आप बना के इसे फ्रिज में फ्रीज़ करके रख सकते हैं और जब आप चाहें सूप का टेस्ट ले सकते हैं। अब सूप अच्छे से पक गया है। स्टोव की फ्लेम मैंने बंद कर दिया और इसमें खूब सारा हरा धनिया डाल दिया है, यानी कि कोरिएंडर लीफ, जिससे सूप का फ्लेवर और भी टेस्टी हो जाएगा। अब मैं इसमें होममेड क्रोटॉन्स ऐड कर रही हूँ। इसमें मैंने ब्लैक पेपर ऐड कर दिया और इसको सर्व कर दिया। आप हल्के डिनर, जिस दिन लाइट डिनर करना चाहें तो भी ये सूप डिनर के तौर पर ले सकते हैं। तो अगर आपको मेरी हेल्दी सूप की रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए प्योर कुकिंग चैनल को, और मैं आपको दूसरी वीडियो में मिलती हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।